हे गाइस, तो कैसे आप सब लोग। मेरा नाम है भूषण एंड आप मुझे देख रहे हो यूट्यूब भूषण ड्रॉइड पर। दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों को एक दिक्कत आती है कि उनके आईफोन में जो है यहाँ पे रिंग नहीं बजती है। अगर कोई इनकमिंग कॉल आता है तो यहाँ पे रिंग नहीं बजती, तो मतलब जो ट्यून है वो नहीं बजती। तो वो ट्यून किस तरह से आपको लगानी है, तो वो उसके बारे में हम ये वीडियो आपके लिए यहाँ पे लेकर के आए हैं गाइस। तो सबसे पहले तो आपको आपके आईफोन में चले जाना है। आईफोन में जाने के बाद गाइस आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने मिलता है। मैं यहाँ पे थोड़ा फोकस कर दूँ ताकि आप सब अच्छे से देख पाओ, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको नोटिफिकेशंस में जाना है। नोटिफिकेशन में जाने के बाद नहीं, नोटिफिकेशन में नहीं जाना है आपको जाना है साउंड एंड हैप्टिक में, ठीक है। साउंड एंड हैप्टिक में जाने के बाद आपको ये पहले तो ऑन कर लेना है ताकि ये वाइब्रेट तो भी करे। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। तो ये देखिए, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसे, ठीक है। जूम होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो वॉल्यूम बटन है इसे पूरी तरीके से ऑन करना है, ठीक है। ऑन या सबसे 100% पे रखना है। तो अभी मैं देखो, ये देखो, ये पूरा 100% पे, ठीक है। तो आपको कुछ इसे 100% पे रखना है, कुछ इस तरह से 100 पूरी 100 पे होने के बाद आपको यहाँ पे जो है वो रिंगटोन में जाना है, ठीक है। रिंगटोन में जाने के बाद आपको यहाँ पे जो रिंगटोन है वो भी सिलेक्ट करके रखनी है। तो ये रिंगटोन आप कौन सी डिफ़ॉल्ट वाली सिलेक्ट करोगे, तो ये वाली ऐसी रिंगटोन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके रखनी है, ठीक है, ताकि ये आपको पता चले। अभी मैं इसे बैक कर लेता हूँ। एंड ये होने के बाद आपको क्या करना है, आपको करना है गाइज यहाँ पे जाना है। तो ये दोनों चीज़ें होने के बाद आपको जाना है डू नॉट डिस्टर्ब में, ठीक है। तो ये डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन कहाँ पे है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब। तो डू नॉट डिस्टर्ब पे आपको क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो डू नॉट डिस्टर्ब वाला ये है, ये इसको आपको बंद कर लेना है, ठीक है। ये बंद होना चाहिए। उसके बाद में आपको मैंने बता दिया साउंड एंड हैप्टिक में आपको ये फुल करना है। यहाँ पे रिंगटोन आपकी जो है ये ओपनिंग वाली रिंगटोन होनी चाहिए। एंड अभी ये करने के बाद आपका फ़ोन बजेगा। अगर फिर भी नहीं बजता है तो यार आपने बस एक चीज़ की है, वो चीज़ क्या है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो आपको बस फाइनल फिर यहाँ पे जाना है, इसको टर्न कर लेना है। टर्न होने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा एक छोटा सा बटन है यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए साइड पे छोटा सा बटन है, ये बटन को बस आपको ये ना ऊपर कर लेना है ऐसे। तो यहाँ पे देखिए साइलेंट मोड ऑफ, तो यहाँ से ये बटन यहाँ पे ऑफ हो जाता है। अब ये छोटा सा बटन है, बिल्कुल छोटा बटन है यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला बटन ऊपर होता है, तो इसे आपको ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो। एंड एक बार वो आप कर लोगे ना, इसे हिला के देखो, फिर यहाँ पे लिख करके आ जाएगा। ये छोटा बटन है, बिल्कुल छोटा बटन, ये नीचे होगा आपका, इसे ऊपर कर लो। हाँ, ऊपर करने के बाद आपका मोड जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा एंड आपका फ़ोन जो है कॉल आने पे बजने लगेगा यहाँ पे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक देना एंड मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में, ठीक है। बाय बाय।